हेलो गाइस, आप देख सकते हो आज हमारे पास एक स्प्लेंडर बाइक आई और इसका चेसिस अंदर से बैंड था। तो देख सकते हो आप यहाँ पर गैप बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो हम आपको इसका पूरा वीडियो दिखाते हैं और फिर इसके बाद इसको खोलेंगे और इसका चेसिस को हम सीधा करेंगे और फिर आपको इसके बाद इसका नेक्स्ट पार्ट दिखाएंगे। अगर गाइस हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और